तो कैसे आप लोग, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो टाइटल और थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा कि आज का वीडियो किसके ऊपर होने वाला है। आज का वीडियो थोड़ा डिफरेंट होने वाला है। यहाँ पे मैंने कोई भी प्राइस यहाँ पे मैंने सेट नहीं रखी, पीसी का फुल सेटअप करने वाला हूँ। जो आज का टाइम चल रहा है, बहुत खराब सिचुएशन चल रही है। आपको पता है ग्राफिक कार्ड की प्राइस चल रही है अप, एकदम मार्केट की धज्जियां उड़ गई है। तो आज के टाइम पे आप एक अच्छा खासा स्ट्रीमिंग जैसी, एडिटिंग जैसी, फूड के एडिटिंग और स्ट्रीमिंग लाइक पीसी बिल्ड करना चाहते हो कि करना चाहोगे, आपको देखना है कि कितनी प्राइस मेरे को पे करनी पड़ेगी। तो आप एकदम सही वीडियो पे आए हो। आज का जो वीडियो के टॉपिक का नाम है वो नाम है पीसी एक्सपेरिमेंट इनटू प्राइस। मतलब पीसी को हम एक्सपेरिमेंट करने वाले, प्राइस के कितनी प्राइस निकल के आती है। ये लॉजिक की बात नहीं है, पर ठीक है, चलो वीडियो को शुरू करते हैं। कहते राइजन की तरफ से यहाँ पे जो मैंने प्रोसेसर लिया वो मैंने लिया राइजन 5 5600X। आपको पता है कि लेटेस्ट आर्किटेक्चर पे बना हुआ प्रोसेसर है और लेटेस्ट जनरेशन के साथ आता है। मतलब अल्टीमेट प्रोसेसर है, 6 कोर 12 थ्रेड के साथ आता है। अगर मैं इसकी प्राइसिंग के बारे में बताऊँ तो 23,000 से लेके 26,000 रुपये के आपके बीच में देखने को मिल जाएगा। कहाँ पे 23,000 से लेके 22,000 रुपये में देखने को मिल जाएगा। और जो राइजन 5 3600 है वो आपको 21,000 रुपये देखने को मिल जाएगा। तो आप चाहो तो 2,000 रुपये डाल के ये प्रोसेसर ले सकते हो। तो बढ़ते हैं आगे मदरबोर्ड की तरफ। गाइस बात की जाए मदरबोर्ड के बारे में तो गीगाबाइट का उनका B550 अल्टीमेट मदरबोर्ड होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे लेटेस्ट आर्किटेक्चर का प्रोसेसर है। तो ऑफकोर्स B550 में मेरे को जाना ही पड़ा। अगर बात की जाए इसके 4 रैम स्लॉट के साथ आता है और VRM सेक्शन की बात की जाए तो अल्टीमेट है। हीटसिंक बहुत यानी बहुत बढ़िया रखी गई है। मतलब आपको हीटिंग इशू बहुत कम देखने को मिल जाएंगे मदरबोर्ड के अंदर। और 2 M.2 SSD का आपको सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। अल्टीमेट फीचर के साथ आता है। अगर मैं इसकी प्राइसिंग के बारे में बताऊँ तो 8,000 से लेकर 10,000 रुपये के आपके बीच में देखने को मिल जाएगा ये वाला मदरबोर्ड। तो बढ़ते हैं आगे ग्राफिक कार्ड की तरफ। गाइस बात की जाए ग्राफिक कार्ड के बारे में तो जो यहाँ पे मैंने ग्राफिक कार्ड लिया है मैंने लिया 3060 उनका कलरफुल की तरफ से OC एडिशन। यहाँ पे मेरे को प्राइसिंग बताते हुए मेरे को डर लग रहा है, इतनी बढ़ चुकी है। 80,000 रुपये का ग्राफिक कार्ड। जी हाँ गाइस, आपने सही सुना, 80,000 रुपये का आपको 3060 देखने को मिल जाता है। एटलीस्ट एक महीने पहले भी आप 3060 ले लेते हैं तो आपको 60,000 रुपये तक देखने को मिल जाता। पर अभी 30,000 रुपये उसकी प्राइसिंग बढ़ चुकी है तो मिल रहा है अभी 80,000 रुपये का। शायद एक महीने में और भी बढ़ सकता है, लाख के ऊपर भी जा सकता है। 80,000 रुपये में आपको 3060 देखने को मिल जाता है, जो होता है 12 GB का कार्ड है। और इस प्रोसेसर के साथ सबसे बेस्ट कॉम्बो होने वाला है 3060 राइजन 5 5600 अल्टीमेट कॉम्बो होने वाला है। और आप इसके अंदर चाहो कुछ भी यानी कुछ भी कर सकते हो। स्ट्रीमिंग आराम से हो जाएगी, एडिटिंग 4K आपकी आराम से हो जाएगी। और 1080p 60+ FPS में आप अच्छी खासी गेमिंग भी कर पाओगे। और अच्छी खासी FPS और अच्छी खासी कौन सी भी गेम खेल पाओगे। इतनी FPS में कौन सी भी गेम हो आप आराम से खेल पाओगे। तो बढ़ते हैं आगे रैम, SSD और हार्ड ड्राइव की तरफ। गाइस बात की जाए रैम के बारे में तो रैम यहाँ पे मैंने ली है क्रॉसर की उनकी वेंजेंस 16 GB की किट ली है, क्योंकि आप स्ट्रीमिंग पीसी बिल्ड करोगे तो आपको 8 GB की रैम नहीं चलेगी, आपको मिनिमम 16 नहीं तो 32 GB की लेनी पड़ेगी। 16 GB मोर देन इनफ होने वाली है। 32 GB लेते हो तो और भी अच्छा है, पर 16 GB रैम ठीक है। प्राइसिंग वगैरह की बात की जाए तो प्राइसिंग इसकी होने वाली है ऑलमोस्ट 6,000 से लेके 6,500 रुपये तक आपको देखने को मिल जाएगी। हीटसिंक वाली रैम है ओवरक्लॉक कर लेना, टोटल काम करती है। 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम है, 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम है। आपको पता है कि AMD सबसे ज़्यादा मेगाहर्ट्ज की रैम सपोर्ट करता है और उतनी आपको वैल्यू फॉर मनी देखने को मिल जाएगा। अभी बात करते हैं M.2 SSD के बारे में। तो आप एक अच्छा खासा स्ट्रीमिंग पीसी बिल्ड कर रहे हो तो आपको एटलीस्ट 500 GB की तो M.2 SSD डालनी पड़ेगी। यहाँ पे मैंने सैमसंग की SSD ली जो आती है 500 GB की, अल्टीमेट है। इसकी फास्ट स्पीड सब कुछ आप लोग देख लेना। मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट SSD होने वाली है। इसकी प्राइसिंग के बारे में बताओ तो 500 GB आपको 6,000 रुपये में देखने को मिल जाएगी, जो मेरे हिसाब से अच्छी है, वैल्यू फॉर मनी आपकी हो जाएगी। अभी बात करते हैं एक्स्ट्रा स्टोरेज के बारे में। तो उनकी तरफ से यहाँ पे मैंने लिया है WD का उनका ब्लू 2 TB का हार्ड ड्राइव लिया है, क्योंकि आप गेमिंग वगैरह स्टोर करोगे। GTA 5 बहुत बड़ी बड़ी गेम आती है,
जैसे कि कॉल ऑफ ड्यूटी वॉरजोन, बहुत बड़ी बड़ी उससे बड़ी बड़ी गेम आती है, तो एटलीस्ट आपको 2 TB की हार्ड ड्राइव तो चाहिए होगी, जो आपको मिल जाएगा 5,000 रुपये की आपको हार्ड ड्राइव 2 TB की देखने को मिल जाएगी। तो बढ़ते हैं आगे SMPS और कैबिनेट के तरफ। गाइस बात की जाए पावर सप्लाई के बारे में, मतलब SMPS के बारे में, तो SMPS यहाँ पे मैंने क्रॉसर का लिया है 500 वॉट का, आपको मिल जाएगा 3,000 से लेकर 3,500 रुपये तक देखने को मिल जाएगा। इसकी खासियत ये है कि क्रॉसर का है, बहुत अच्छी कंपनी है, अने 80 ब्राउन सर्टिफिकेट के साथ आता है, जापानीज कैपेसिटर लगे हुए हैं, मतलब अल्टीमेट SMPS यहाँ पे मैंने लिया है। अब भविष्य में 3070 जैसा ग्राफिक कार्ड भी डालोगे तो भी आपको ये SMPS चेंज करने की नौबत नहीं आने वाली। अभी बात करते हैं कैबिनेट के बारे में, तो कैबिनेट यहाँ पे मैंने MSI का कैबिनेट लिया है। देखिए कि जैसे कि आप देख ही सकते हो अल्टीमेट कैबिनेट होने वाला है। जैसे कि आप अपनी लुक के हिसाब से PC बिल्ड कर रहे हो, ऑलमोस्ट लाख के ऊपर बजट हमारा जा चुका है, तो उसके हिसाब से मेरे को कैबिनेट भी ऐसा लेना था कि लाख का PC लगना चाहिए जी। हाँ गाइस, जैसे कि 30,000 का सेटअप है तो 30,000 के हिसाब से कैबिनेट लग रहा है ना, इसके लिए आपका लाख का सेटअप है तो उसके हिसाब से कैबिनेट लगना चाहिए। तो ये अब इसके लिए सबसे बेस्ट कैबिनेट मेरे को ये वाला लगा, आप ले सकते हो आंख बंद करके। अब भी बात करते हैं मॉनिटर के बारे में, तो मॉनिटर आप जो पीछे देख रहे हो ना ऐसा चमचमाता हुआ MSI का, यही ले लेना, आंख बंद करके ले लेना, 75 हर्ट्ज पे काम करता है। और जानकारी चाहिए ऊपर आई बटन में आपको लिंक देखने को मिल जाएगी। पूरा रिव्यू चैनल के ऊपर आ गया है, तीसरी वीडियो होगी मेरे ख्याल से, जाके देख लेना, आपको सब पता चल जाएगा क्यों लेना चाहिए। इसके मैं प्राइसिंग के बारे में बताऊँ तो 13,000 रुपये में आपको ये मोटर देखने को मिल जाता है। IPS पैनल है, 75 हर्ट्ज पे काम करता है, बहुत पतला है, इसके बेजल बहुत पतले है, 24 इंच का मोनीटर है, बहुत बड़ा मोनीटर है, यानी अच्छा मोनीटर है, 2 साल की वारंटी के साथ आता है। अभी बात करते हैं माउस के बारे में, तो माउस यहाँ पे जो मैंने लिया है लॉजिटेक का उनका G102 1500 रुपये का माउस है, प्रॉपर गेमिंग माउस है, मेरे को बताने की जरूरत नहीं, आपको नाम से पता चल गया होगा। अभी बात करते हैं कीबोर्ड के बारे में, तो कीबोर्ड यहाँ पे मैंने चंगू से ही की है, खाली 1200 रुपये का कीबोर्ड लिया है, आप चाहो तो 2-3 हज़ार रुपये का कीबोर्ड ले सकते हो। HP का उनका सबसे बेस्ट कीबोर्ड लिया है, क्योंकि मेन की के ऊपर भी आपको लाइटिंग देखने को मिल जाती है, आप पूरी रूम की लाइट बंद करके गेमिंग करते हो तो भी आपको लाइटिंग तो देखेगी। कुछ कीबोर्ड में होता है कि की के आउटसाइड लाइटिंग आ सकती है, मेरी बात आप समझ सकते हो। तो की में जैसे कि के है तो के के ऊपर लाइटिंग नहीं आ सकती, आपको कंपलसरी लाइटिंग चालू रखने फिर ही आपको अल्फ़ाबेट देखने को मिलेंगे, पर इसके अंदर ऐसा नहीं है। कीबोर्ड के अंदर आपको पूरे रूम की आपकी लाइट बंद है फिर भी आपको अल्फ़ाबेट देखने को मिलेंगे। तो कैसा लगा आज का वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। ये वीडियो मैंने ऐसे ही बना दी थी क्योंकि मेरे को एक बार देखना था कि भाई इस टाइम पे हम लोग स्ट्रीमिंग PC एडिटिंग PC बनाते हैं तो हमको खर्चा कितने का पड़ता है। टोटल यहाँ पे खर्चा निकल के आया, वो लेके निकल के आया 1,60,000 रुपये। देख सकते हो मतलब कितना खर्चा हो गया है। मैंने तो ग्राफिक कार्ड 80,000 रुपये का मिला है, इसके लिए 1,60,000 रुपये हम लोग पे कर रहे हैं। 80,000 ग्राफिक कार्ड नहीं होता तो 1 लाख के अंदर में PC बन चुका होता। तो कुछ भी पूछना हो, कुछ भी आपको सवाल हो, नीचे कमेंट सेक्शन खुला हो, जाके पूछ सकते हो। अने बहुत जल्दी न्यू वीडियो के साथ मिलने वाला हूँ। टेल देन गुड बाय ने ऑलवेज टेक केयर ऑफ, नहीं पढ़ना फीका। बाय।